कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपको अपनी कॉलोनी दिखाऊंगा। वैसे उतना बड़ा नहीं है। इसमें सिर्फ दो पेयर्स हैं, चार दाने हैं, एक सुर्ख आइज है और बाकी तीन नॉर्मल हैं। इसमें आपने लगाए हैं चार मटके, एक डर जिसमें भी बड़ा पेट करेंगे। ये इसका सामने इसके नीचे हम वो क्रश दे रहे हैं ताकि नीचे से गर्मी आए। अभी ठंडियों का मौसम है। ये लूसन लगाया हुआ है इसके खाने के लिए। और ये इस साइड पे इनके दाने हैं और ये पानी है। इधर एक मटका है। अभी तक इन्होंने बच्चा नहीं किया है। ये भी बहुत छोटे हैं। छोटे नहीं, सॉरी, बहुत जल्दी अभी भी आए हैं। एक ही हफ्ता हुआ है इनको